तो भाई एक बार फिर आपके लिए 3D प्रिंटर पे डिज़ाइन करके मैं ये रॉकेट बना के लाया हूँ। आज इसका ट्रायल होने वाला है। शुगर रॉकेट वाली मोटर इसमें इंस्टॉल कर रखी है, तो चलो इसको लॉन्च करते हैं, देखते हैं क्या होता है। फायर कर रहे हैं भाई।